जय जोहार संगवारी हो। आज गुथे हुए आटा के नूडल बना के तैयार कर लें तो पूरा रेसिपी जरूर देखिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करिए। तो एक पानी गरम कर ले हम पहले मढ़ा दही जब तक कि है अच्छा से उबल जही। तो एक तेल लगा ले ओमा चम्मच से बना था वो हरे। तो एक ना जो बचे रही से आटा उलाई में डाल देबो संगवारी हो। और एला बढ़िया से जैसे सेव गाड़थन ना वैसे ही में अच्छा से ला गाड़ देबो। तो एक डब्बा पानी में एला बहुत बढ़िया से इसे डाल देना है। चारों तरफ से रहा के तेल में मत बैठे ताकि चिपकाए मत करके। और पानी में डाल दे रहे 2 बूंदी तेल ताकि यह बढ़िया से अलग अलग रखे नूडल है। तो एक हम मीठा वाला भी बना सकत हन और एला सुखा के ना मैगी जैसे भी एला बना के यूज कर सकत हन। बहुत